असलम वेलकम टू हनी किचन डॉट आप देख रहे हैं हनी किचन और मैं हूं आपके साथ आपका अपना शेफ शेफ़ हनी विवर्स उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे अपने अहल खाना के साथ अल्लाह के हिप्त अमान में होंगे आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चिकन शामी कबाब की रेसिपी शामी कबाब चने की दाल और गोश्त के साथ बनाई जाती है और आज हम शामी कबाब को बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे और बनेगी भी क्रिस्पी और टेस्टी आज की हमारी ये वीडियो उन दोस्तों के लिए है जो कमर्शियल लेवल पर काम कर रहे हैं या काम करना चाहते हैं स्पेशली फ्रोज़न फूड का बिजनेस फ्रोज़न फूड के अंदर जब भी आप फूड को फ्रीज करते हैं तो उस फूड की तैयारी के अंदर मुआश कम से कम होती है और हम यहाँ पर शामी कबाब को इस तरह बनाएंगे कि इसके अंदर मुआश कम से कम हो और उसके अलावा इसके अंदर एक केमिकल का इस्तेमाल होता है जिसकी वजह से लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर किया जाता है जी बनाना स्टार्ट करते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें शामी कबाब बनाने के लिए यहाँ पर हमने लिया है चिकन ब्रेस्ट और दूसरे नंबर पर इसके अंदर शामिल हो गए चने की दाल चने की दाल को हमने अवर के लिए सोक कर दिया था चिकन ब्रेस्ट को यहाँ पर हम पीसिस करके डालेंगे ताकि जब इसको चॉप करें चॉपर के अंदर तो आसानी से ये जॉब हो जाए चिकन ब्रेस्ट यहाँ पर हमने लिया है वन के जी और वो भी बोन लेस चिकन ब्रेस्ट को क्यूब्स की सूरत में काट लिया है अब डाल देते हैं पॉट के अंदर और साथ ही इसमें ऐड करेंगे सौफ दाल चने की दाल हाफ़ के जी क्वांटिटी पर आपने कंप्रोमाइज़ नहीं करना एक किलो चिकन हाफ के जी चने की दाल और इसके अंदर ऐड करेंगे एक अदद प्याज चार पीसीस हमने काट लिए हैं लहसन अदरक का पेस्ट टू टेबल स्पून ज़ीरा वन टेबल स्पून धनिया पाउडर वन टेबल स्पून गोल लाल मिर्च दस अदद दस अदद लौंग दो अदद बाद के फूल वन टेबल स्पून साल्ट वाटर तीन से चार कप वाटर आप अपने हिसाब से डालिएगा क्योंकि इसको हमने ड्राई करना है मुायश बिल्कुल भी ना रहे इतना पानी डालें के आल और गोश्त गल भी जाए और ड्राई भी हो जाए तमाम इंग्रेडिएंट को डालने के बाद कर लिया है मिक्स अब फ्लेम को कर देते हैं मीडियम तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए कुक होने देते हैं कुक होते हुए दो मिनट हो चुके हैं इस टाइम पर आपने एक काम करना है ये काम सबसे इम्पोर्टेंट है देखिएगा इस टाइम पर ये झाग जो आए हुए हैं इनको निकाल देना है ये इस तरह आपने झाग को निकाल देना है ये झाग या तो गंदगी की वजह से आते हैं जैसे दाल है दाल को हमने अच्छे से वॉश तो किया था लेकिन फिर भी कोई डस्ट वगैरह या कोई गंदगी हो तो उसकी वजह से झाग बनते हैं या फिर ये ब्लड होता है गोश्त का तो इसको आपने लाजमी रिमूव करना है यही आपके टेस्ट को खराब करता है ये तमाम के तमाम झाग हमने निकाल दिए हैं अब दोबारा मज़ीद इसको कुक होने देते हैं कुक होते हुए बारह मिनट हो चुके हैं हटाते हैं कवर और देखते हैं क्या सूरत हाल है इस टाइम पर दाल को चेक करके बताते हैं क्योंकि दाल हमारी गल चुकी है लेकिन अभी थोड़ा सा वाटर है वाइस बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए बिल्कुल इसको ड्राई करना है दो से तीन मिनट मज़ीद लगेंगे वाटर को ड्राई होने में चरण जी कवर हटाकर कर दो से तीन मिनट के लिए मज़ीद कोक होने देते हैं कूक होते हुए तीन मिनट हो चुके हैं फ्लेम को करते हैं ऑफ देखिएगा नाजरीन इस टाइम पर वाटर बिल्कुल ड्राई हो चुका है अब रख देते हैं साइड पर ठंडा होने के लिए और फिर ठंडा होने के बाद हम करेंगे इसको चॉपर के अंदर चॉप अब इसके अंदर ऐड करेंगे कुछ इंग्रेडिएंट। सबसे पहले यहाँ पर ऐड करेंगे हरी मिर्च हरी मिर्च को आपने इस तरह काट लेना है हरी मिर्च आठ से दस हदस अगर आप स्पाइसी लवर हैं तो फिर ज़्यादा भी डाल सकते हैं लेकिन आठ से दस इनफ है इस तरह दरमियान में से पीस करके डाल दीजिएगा पुदीने के पत्ते थोड़े से तकरीबन आधी गुच्छी के करीब हैं और इसी तरह धनिए के पत्ते धनिए के पत्ते थोड़े ज़्यादा डालिएगा जितना पुदीना लिया है पुदीने से डबल हो चॉपर के अंदर डाल लिया है जौन सा मटीरियल अभी हमने कुक किया है दाल चना और गोश्त अब इसके अंदर ऐड करेंगे एग एग को पहले आपने इस तरह सेपरेट तोड़ना है कटोरी के अंदर डालें ताकि अगर एग खराब हो तो ये आप तमाम को खराब ना करे फिर आपने इस तरह अप्लाई करना है दो से तीन एग का इस्तेमाल करना है तमाम इंग्रेडिएंट हमने डाल लिए हैं चॉपर के अंदर अब कर लेते हैं चॉप चॉपर के अंदर मिक्सर को चॉप होते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं चॉपर का स्विच करते हैं ऑफ और देखते हैं क्या सूरत हाल है मिक्सर इस टाइम पर बहुत जबरदस्त चॉप हो चुका है अब इसको एक खुले बर्तन के अंदर निकाल लेते हैं देखिएगा विवर्थ इस तरह थिक होनी चाहिए ये जो थिकनेस है इसकी इस टाइम पर परफेक्ट है बाइंडिंग बहुत ही जबरदस्त हुई है क्योंकि यहाँ पर इमेल्सिफिकेशन का अमल हुआ है इमेल्सिफिकेशन में बाई फोर्स किसी भी चीज को प्रेस किया जाता है इसको प्रेस करने की वजह से इसके अंदर एक खिंचाव पैदा होता है और ये खिंचाव जितना ज्यादा होगा उतनी ही जबरदस्त बाइंडिंग होगी हमारे यहाँ पर अमूमन कॉर्नफ्लोर मैदा और बेसन को ही बाइंडिंग एजेंट समझा जाता है लेकिन कमर्शियल लेवल पर बाइंडिंग एजेंट के तौर पर मिथाइल सेलोल्यूज इस्तेमाल होता है ये केमिकल जब आप कमर्शियल लेवल पर इसको इस्तेमाल करते हैं इसकी वजह से बाइंडिंग बहुत ज़बरदस्त होती है थिकनेस बहुत ज़बरदस्त आती है और इस केमिकल की वजह से आप फूड को लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर भी कर सकते हैं चिकन शामी कबाब के मिक्सचर को हमने यहाँ पर पीस लिया है अब इसके अंदर ऐड करते हैं कुछ इन्ग्रीडियंट काली मिर्च पाउडर हाफ टेबल स्पून पीपली क्वार्टर टी स्पून पीपली देखिएगा इस तरह की होती है और यह हमने पीस ली थी इसका फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त है कबाब चिली हाफ टेबल स्पून गरम मसाला हाफ़ टी स्पून मसाला पाउडर होम मेड इस्तेमाल करेंगे तो ये बेस्ट है अब यहाँ पर ऐड करेंगे लेमन जूस लेमन जूस का आपने ख्याल रखना है जो इसकी थिकनेस है वो नहीं ख़त्म करनी लेमन जूस हाफ़ टेबल स्पून साल्ट टू टेस्ट साल्ट का भी आपने ख्याल रखना है क्योंकि साल्ट ऑलरेडी इस्तेमाल कर चुके हैं वन टेबल स्पून साल्ट इस्तेमाल किया था जब हमने दाल और गोश्त को बॉईल किया था अब यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं हाफ़ टेबल स्पून के करीब आपने अपने हिसाब से ऐड करना है अब इन तमाम इंग्रेडिएंट को डालने के बाद कर लेंगे अच्छे से मिक्स शामी मसाले को चॉप करने के बाद कर लिया है अच्छे से मिक्स अब हम शामी तैयार करते हैं शामी कबाब में कर ले लें उसके साथ आप तैयार कर सकते हैं जिस तरह प्रोफेशनल लेवल पर तैयार करते हैं इस तरह शामी का साइज़ भी सेम होएगा और शामी तैयार भी एक जैसी होंगी अगर आप घर पर बना रहे हैं हाथ से करना चाहें तो हाथ से भी बना सकते हैं ये देखिएगा इतनी जबरदस्त शामी तैयार हुई है प्लास्टिक शीट के साथ इस तरह कर दी है कवर अगर आप फ्रीज करना चाहें तो इस तरह रख सकते हैं एक यहाँ पर हाथ से भी बनाकर आपको दिखाएंगे कि हाथ से इसकी मेकिंग किस तरह होती है आप चाहें तो हाथ के साथ भी बना सकते हैं देखिएगा हमने हाथ के साथ बनाई है सेम वैसे ही बनी है जिस तरह शामी मेकर के साथ बनाई थी शामी कबाब बना ली हैं अब कर लेते हैं इनको फ्राई फ्राई करने के लिए हमने आयल को पहले ही प्री हीट होने रख दिया था इस टाइम पर आयल का टेम्परेचर 170 डिग्री सी पर है अब इसके अंदर हम फ्राई करेंगे शामी कबाब को अब दो मिनट के लिए एक साइड को फ्राई करना है और दो मिनट के लिए दूसरी साइड को दो मिनट हो चुके हैं एक साइड को फ्राई होते हुए साइड को कर देते हैं चैन दूसरी साइड को भी फ्राई होते हुए दो मिनट हो चुके हैं इस टाइम पर शामी फ्राई हो चुकी है अब इसको निकाल लेते हैं ऑब्जर्वर पेपर के ऊपर ताकि इसमें जो थोड़ा बहुत आइल हो वो भी ऑब्जर्वर पेपर ऑब्जर्व कर ले देखिएगा नाजिन कितना जबरदस्त कलर आया है इसी तरह तमाम शामियों को कर लेंगे फ्राई फाइनली इस टाइम पर क्रिस्पी शामी कबाब तैयार है गार्निश हमने कर लिया है अब आपको टेस्ट करके बताते हैं कैसी बनी है देखिएगा विवर्स ओढ़ के दिखाता हूं मैं आपको किस तरह क्रिस्पी है बहुत ही जबरदस्त शामी कबाब बने हैं और अभी आपको टेस्ट करके बताते हैं टेस्ट कैसा है? वाओ कमाल! बहुत ही जबरदस्त शामी कबाब बने हैं जिस तरह के आप जाके फ्रोजन पॉइंट से लेते हैं के, के और दूसरे ब्रांड के भी लाकर फ्राई करते हैं सेम वैसे ही बना है क्रिस्पी है और बहुत ही जबरदस्त इसका टेस्ट है आप भी इसको जरूर ट्राई करें अगर आप शामी कबाब को लॉन्ग टाइम के लिए फ्रीज करना चाहते हैं स्टोर करना चाहते हैं तो फिर इसके अंदर आपने वो केमिकल का इस्तेमाल करना है जो सा हमने दरमियान में बताया था मिथाइल मेथाइल का इस्तेमाल करें जिसकी वजह से इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो बढ़ जाती है वो हजरात जो हॉस्टेलाइज हैं जो जॉब वाले हैं वो इसको बना कर रख लें बगैर केमिकल के भी आप 15 से 20 दिन के लिए आप इसको स्टोर कर सकते हैं स्टोर करें जब ज़रूरत हो निकालें दो से चार फ्राई करें और खा लें अगर आप चाहते हैं हमारी तमाम आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज अपने और अपने अहल खाने का ख्याल रखिएगा